जी लेने दे, जी लेने दे, भरी बरसात में पी लेने दे। मिठू जी कुछ शर्म करो, मुझे घर में अकेला छोड़कर यहाँ बैठे पी रहे हो। हरियाली तुम इतने खराब मौसम में घर से बाहर क्यों निकल पड़ी? आसमान पर बहुत गहरे बादल छाए हुए हैं और तुम्हारा अंडा भी तो अकेला होगा। लेकिन हरियाली तो जोरों से रोना शुरू कर देती है। चिड़िया बहन, मैं तुम्हें क्या बताऊं कि मैं कितनी मजबूरी से अपने घर से बाहर निकली हूँ। मैंने बहुत बर्दाश्त कर लिया, लेकिन आज तो मेरे पति ने हद ही कर दी। लफंगे दोस्त उल्लू को ही घर भेज दिया। चिड़िया, तुम्हें तो पता है कि वो उल्लू कितना बड़ा बदमाश है। जंगल की सभी लड़की पक्षियाँ उससे बहुत तंग है। मेरे पति ने उसी के हाथ संदेश भिजवाया कि वो आज घर नहीं लौटेगा। वो अपने आवारा दोस्तों के साथ पार्टी करेगा। चिड़िया बहन, तुम ही बताओ कि मैं कैसे अपने घर में अकेली रह सकती हूँ। भला ये कोई ज़माना है जवान लड़की पक्षी का घर में अकेले रहने का। हरियाली चुप कर जाओ, ये मिठू पहले तो ऐसा नहीं था। जब से इसने कालू से दोस्ती की है तो ये मिठू भी कालू जैसा बन गया है। ये कालू तो न जाने कितने पक्षियों के घर खराब करेगा। लेकिन हरियाली, तुम्हें अपने अंडे को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था। बाहर बरसात शुरू होने ही वाली है। आप ऐसा करो, जाओ, मैं भी आपके पीछे ही आती हूँ। मैं मिठू को ढूंढने में आपकी मदद करती हूँ। फिर हरियाली तोती वहाँ से चली जाती है। हरियाली अभी चिड़िया के घर से निकली ही थी कि बरसात भी शुरू हो जाती है। हरियाली तोती उड़ती उड़ती नदी के पास जाती है। वहाँ मिठू तोता बैठा हुआ था। बरसात के मौसम में, तन्हाई के आलम में, मैं घर से निकल आया, बोतल भी उठा लाया। अभी जिंदा हूँ तो जी लेने दे, जी लेने दे, भरी बरसात में पी लेने दे। मिठू जी कुछ शर्म करो, मुझे घर में अकेला छोड़कर यहाँ बैठे पी रहे हो। आप पीता हो, उस कपे से दोस्ती छोड़ दो। वो कालू तो अपना घर नहीं बसा सका, भला आपका क्या बसने देगा। इतनी लंबी जुबान है तुम्हारी, लगता है काटनी पड़ेगी। जो मेरे शार के बारे में इतनी बकबक कर रही हो। ऐसे कहते हुए मिठू पास में बड़ा डंडा उठाता है और हरियाली को मारना शुरू कर देता है। मिठू जी मुझे मत मारो, मुझे मत मारो, मैं तो आपके भले के लिए ही कह रही थी। लेकिन मिठू तोता तो बहुत बेरहमी से अपनी पत्नी को पीटता है। तभी वहाँ चिड़िया भी आ जाती है। मिठू बस करो, इतना जुल्म ना करो अपनी पत्नी पर। अपनी पत्नी पर पंख उठाना बुज़दिली की निशानी है। चिड़िया, इसे यहाँ से ले जाओ, नहीं तो ये मेरे पंखों से मर जाएगी। मिठू, तुम्हारी अकल पर तो सच में पर्दा पड़ गया है। अभी भी समय है कि तुम बाज आ जाओ, वरना बाद में पछताओगे। चलो हरियाली बहन, मैं आपको आपके घर छोड़ आऊँ। आपका अंडा अकेला होगा। इसे तो अपने आने वाले बच्चे का कोई एहसास नहीं, लेकिन तुमने तो अपने बच्चे की रक्षा करनी है ना। फिर चिड़िया हरियाली को लेकर उसके घर में छोड़ आती है। फिर मिठू तोता अपने दोस्त कालू के पास दारू पीने चला जाता है। मिठू यार, आज इतनी देर क्यों लगा दी? मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा था। यार कफी, क्या बताऊं, वो जो मेरी पत्नी है ना, वो तुम्हारे खिलाफ बातें कर रही थी, लेकिन मैंने भी खूब पिटाई की है उसकी। ये तो तुमने बहुत अच्छा किया। जब तक इन पत्नियों की मार नहीं पड़ती, ये सुधरती नहीं है। मैं तो खुद अपनी पिटाई करता था, बल्कि मैंने तो उसे अपने घर से भी निकाल दिया। मुझे कहती थी कि आवारागर्दी ना करो। उसे क्या पता कि जिंदगी का असल मजा तो आवारागर्दी करने में ही आता है। मिठू यार, आज दारू हम तुम्हारे घर जाकर पीते हैं। मेरा घर सुरक्षित नहीं है। इतनी बारिश होने के कारण मेरा घर गिर ना जाए, लेकिन तुम्हारा घर तो सुरक्षित है ना। हाँ हाँ कालू यार, मेरा घर सुरक्षित है और मेरा घर तुम्हारा ही तो है। चलो चलो। कालू कौवा तो शैतान पक्षी था। वो तो मिठू की पत्नी पर बुरी नजर रखता था, इसलिए वो मिठू तोते से ऐसा कह रहा था। लेकिन मिठू तोता हर बात कालू कौवे की मानता था।
फिर वो दोनों बारिश में मिठू के घर चले जाते हैं। ये आप दोनों यहाँ क्या कर रहे हो? मैं आपको ऐसी हालत में अपने घर में नहीं आने दूंगी। मिठू यार, लगता है तुम्हारी पत्नी पिटाई भूल गई है। मुझे तो लगता है कि हम दोनों को मिलकर इसे सबक सिखाना होगा। रानू चिड़िया जो हरियाली तोती को देखने आई थी और उसे दिलासा देने आई थी, वो ये सब कुछ खिड़की से देख रही थी। अब तो मुझे इन दोनों को सबक सिखाना ही होगा। चिड़िया जल्दी से पुलिस को फोन करती है। तभी पुलिस भी वहाँ आ जाती है और वो मिठू तोते और कालू कौवे को दारू पीते रंगे पैरों पकड़ लेती है। चिड़िया बहन, तुम बहुत अच्छी हो। आज तुमने मुझे बचा लिया, वरना न जाने आज मेरे साथ क्या होता। फिर पुलिस मिठू तोते और कालू कौवे की खूब पिटाई करती है और उन दोनों को 10-10 साल कैद की सजा सुनाती है। फिर हरियाली